बैक लाइट आईसी को रिपेयर करेंगे। ये बैक लाइट आईसी इसकी डैमेज है, यहाँ से निकाल लिया मैं, ठीक है। या तो नया आईसी तुरंत लगा लीजिए परचेज़ करके, और समटाइम्स आप ऐसे जगह लोकेटेड होते हैं कि आईसी नई नहीं मिलती है, और अगर आपके पास कोई स्क्रैप बोर्ड है तो तब भी आप रिपेयर कर सकते हैं। और रिवॉल्व करने के लिए जो छोटी आईसियाँ हैं, ज़रूरी नहीं कि आप बॉल अगर अलग से लगाएं, बेस पे भी बॉल बना लीजिए, ठीक है। देखो पहले अच्छे से लगा के पेस्ट, आपका आयरन सही से गर्म होना चाहिए प्रॉपर। और देखिए एक एक करके सारे डॉट पे क्या करेंगे, डॉट्स बना लें। आपको डॉट्स देखना पड़ेगा कि साइज़ किस पे थोड़ा ज़्यादा है, किस पे कम है, देखना है।
फ्लक्स डाल। प्रॉपर फ्लक्स निकाल लगा के अगर निकालते हैं आप आईसी तो निकालते हैं तो देखिए यहाँ पर भी बॉल प्रॉपर, ठीक है। इस पे पहले भी लग रहा है काम किया गया, ठीक है। पहले तो यहाँ 6 वो पावर आ गई, 25 वोल्ट आ गई, तो डिटेक्ट करने के बाद लिया इसने। लाइट आईसी इसका मतलब सही से बैठ गई। हमें लगा वोल्टेज पहले यहाँ पे भी थोड़ा फ्लक्स लगा हुआ, हमें लगा पहले काम किया गया है। वोल्टेज स्टेबल है, रिपेयर्ड। सो देखा आपने कि ये तो हमारे कलीग्स के द्वारा वो आईसी उठाई गई थी, निकाली गई थी। अदरवाइज अगर आप अच्छी क्वालिटी का फ्लक्स डाल करके आप आईसी निकालें तो देखिए सारे बॉल्स की साइज प्रॉपर दिख रही है ना। और सेम ऐसे ही दूसरे बोर्ड से अगर निकालेंगे, बॉल्स की साइज एकदम प्रॉपर है तो इसी के ऊपर बिठा सकते हैं, या किसी दूसरे बोर्ड से आप निकालिए और उस आईसी को फ्लैट बना दीजिए, बिल्कुल ही उस पर बैक साइड पे आईसी के ऊपर कोई बॉल्स नहीं होना चाहिए। और इस बॉल्स का देखिए सारे बॉल्स की साइज बराबर दिख रही है। इस
के आप बिठा सकते हैं। या अगर आपको बॉल्स की साइज़ छोटी बड़ी दिखे तो जैसे आयरन से बॉल्स बना सकते हैं, छोटे छोटे डॉट्स बना के। मेक श्योर कि आपका डॉट्स एक ही साइज़ के सारे बनने चाहिए, और वैसा ही डॉट आप आईसी के बैक साइड में बनाइए एक ही साइज़ का, उसके बाद उसको पैरेलल करके लगा दीजिए। ठीक, देखिए आपने नई आईसी हमने इस्तेमाल नहीं की, बैकलाइट में किसी भी दूसरे बोर्ड से निकाल के उसी को रिपेयर किया। इससे पहले जो आईसी थी वो बर्न की हुई थी, हमारे कलीग्स ने निकाला था उसको, और उन्होंने बोला कि आईसी हमारे पास स्टॉक में नई आईसी ख़त्म हो गई थी। ठीक है, तो हमने अपने स्क्रैप बोर्ड की ही आईसी का इस्तेमाल कर लिया। ओके, ठीक है, थैंक यू।